हाँ जी, तो गाइस आज जाना मैं भाई के साथ कोर्ट के लिए, तो जो कि तारीख लेने के लिए। इससे पहले तुम्हारा भाई हो जाता है नहा धो के रेडी। नहा धोने के बाद तुम्हारा भाई लपेटने चल देती है खाना। खाना लपेटने के बाद फिर हमने निकाला अपने मोटरसाइकिल, और मोटरसाइकिल निकालने के बाद फिर हम चलते कोर्ट के लिए। इधर इतने में ये भाई आगे जो कि पेड़ बेचने वाले, इनसे चलिए पेड़, और फिर पहुंचेगा तुम्हारा भाई कचहरियों पे। और कचहरियों पे पहुंचने के बाद फिर तुम्हारे भाई ने लगाया अपनी मोटरसाइकिल पार्क में, और सीरक में खड़ा होकर के थोड़ा वेट। तो फिर इतने में ये भाई आगे, यहाँ पे जो इन भाइयों ने लगा दिए पैक, हम यहाँ से उठकर चल दिए और गौ माता सम्मान दिवस रैली में हम सम्मानित हो गए, जो कि रैली में शामिल हो गए। फिर हम अपना कोर्ट से काम करने के बाद फिर चलते अपने घर के लिए। और फिर टैटी यहाँ पर आकर तुम्हारे भाई ने बनवाए 2 गन्ने के जूस, और 2 गन्ने के जूस बनवाए, फिर लपेट दिया गन्ने का जूस। फिर चलते हम अपने घर के लिए, और घर पहुँचते तुम्हारे भाई को काम मिलता है डीजल का, जो कि डीजल लेके आई। फिर मौसम भाई ने और फौजी भाई ने डाल दिया डीजल, और इसमें जुड़वा दिया माजा। और थैंक्स फॉर